हीरो का डेस्टिनी 125 आया हुआ है दोस्तों आज मेरे वर्कशॉप में। और इसमें प्रॉब्लम है कि स्टार्ट नहीं हो रहा था, हाफ इंजन का काम कर दिया। अब स्टार्ट हो रहा है पर इसका जो है बैरिंग आवाज़ कर रहा है। मेन बैरिंग देखिए, मैं आवाज़ भी सुना रहा हूँ कि मेन बैरिंग का आवाज़ किस तरह होता है। मैं स्टार्ट करके आपको इसका आवाज़ दिखा रहा हूँ। इस तरह का आवाज़ आ रहा है। इसे मैं बंद करता हूँ अभी। और इसका मैं अभी फुल इंजन अभी खोलने जा रहा हूँ। खोल के मैं जान रहा हूँ इसका मेन बैरिंग का ही आवाज़ है। और मैं इसे फिट करके दिखाता हूँ मेन बैरिंग चेंज करके कि आवाज़ फिर इसका किस तरह आ रहा है। तो अगर इस तरह का आवाज़ आए तो क्या क्या ख़राब हो सकता है मैं अभी फिर वीडियो में आगे बताऊँगा। आप देखते रहिए मेरा वीडियो। फाइनली मैंने फ्रेंड्स स्कूटी का इंजन मैंने खोल लिया सारा। देख लीजिए सारा पार्ट्स रखा हुआ है। और देखिए मैं बता रहा था कि इसका जो है मेन बैरिंग ज़रूर इसमें टूटा हुआ है। देखिए इसमें, देखिए मेन बैरिंग का हाल दोस्तों। देखिए इसका यहाँ पे बॉल बैरिंग रहता है, बॉल रहता है बैरिंग का, ये है ही नहीं। देखिए इधर है 3, देखिए ये हिल रहा है किस तरह। देखिए नहीं है दोस्तों। ठीक है, तो इस तरह मैं दोनों बैरिंग अभी इसका चेंज करूंगा। देखिए ये पार्ट्स का बैरिंग का टुकड़ा दोस्तों निकला है। तो अभी मैं इसका बैरिंग चेंज करूंगा। समझ गए दोस्तों क्यों आवाज़ कर रहा था इसका इंजन इतना ज़्यादा, इसी वजह से। देखिए मैंने क्रैंक बैरिंग दोनों साइड का चेंज कर लिया हूँ। ठीक है दोस्तों, अब मैं इसे फिट करूँगा इंजन में और इसे फिट करके मैं दिखाऊंगा कि अब इसका आवाज़ किस तरह निकल रहा है। चलो ठीक है। डेस्टिनी 125 का जो इंजन का आवाज़ आ रहा था वो मैंने फाइनली ठीक कर दिया। और मैं अब स्टार्ट करके दिखाता हूँ कि कैसा आवाज़ आ रहा है और कितना ज़्यादा आवाज़ आ रहा था शुरू में। और अब देखिए किस तरह आवाज़ आ रहा है। मैं स्टार्ट करके दिखा रहा हूँ। ओके ओके, देखिए इस तरह आवाज़ आ रहा है। गुड गुड। कोई भी नॉइज़ नहीं है, अब एकदम साइलेंट है इंजन, न्यू ओके। इंजन की तरह हो गया है। अब देखिए मैं किक से भी स्टार्ट करके दिखा रहा हूँ कितना अच्छा से स्टार्ट हो रहा है। देखिए फ्रेंड स्टार्ट हो गया है। अब मैं इसका साउंड सुनाऊंगा। देखिए कितना मीठा साउंड आ रहा है इंजन का। किसी भी तरह का वाइब्रेशन या किसी भी तरह का नॉइज़ नहीं आ रहा है, जो कि शुरू में कितना ज़्यादा साउंड था इंजन में। अब एकदम बहुत ही अच्छा आ रहा है साउंड। सारा काम हो गया है। मैंने इसमें स्टार्ट नहीं हो रहा था तो पहले हाफ इंजन का काम किया, फिर उसके बाद जब स्टार्ट हो गया तो इंजन बहुत ज़्यादा नॉइज़ कर रहा था, तो फिर मुझे दोबारा खोल करके फुल इंजन का काम करने पड़ा, जिसमें मेन बैरिंग कनेक्टिंग रड का काम करना पड़ा। और अभी जो है इंजन का आवाज़ बहुत ही अच्छा आ रहा है। इन्हीं का गाड़ी है, अपना गाड़ी। आपका गाड़ी कैसा बना है? ओके ओके, एक नंबर एक नंबर बना है ना। ठीक। आवाज़ एकदम बहुत अच्छा आ रहा है इंजन का। कैसा आवाज़ है? लीजिए लीजिए एक्सीलेटर, देखिए आवाज़ सुनिए आप भी। काम बहुत अच्छा से हो गया है, इंजन का आवाज़ भी है बहुत ही अच्छा है। और मैंने इसमें कम से कम जो है 1 साल का गारंटी भी दिया हूँ और 10,000 किलोमीटर तक का। कि कुछ भी हो जाए आप मेरे पास आ जाएं, मैं आपको फ्री में करके दूंगा। ठीक है दोस्तों।
तो आप इसी तरह मेरा वीडियो पे बने रहें और मेरा वीडियो को मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक कर दे। ठीक है दोस्तों, इसी के साथ जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। देखिए कितना अच्छा आवाज़ आ रहा है दोस्तों। थैंक यू दोस्तों, मेरे वीडियो पे बने रहने के लिए धन्यवाद आपका। आप ज़रूर आए मेरे शॉप पे, आप मेरा पता नोट कर ले, मोबाइल नंबर नोट कर ले, ज़रूर आए दोस्तों। ये रहा मेरा दुकान दोस्तों, ये रहा मेरा दुकान। ये मेरे जैप कैंप के पास है दोस्तों मेरा दुकान, आप ज़रूर आए। थैंक यू।